अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक आवर यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपकी अर्निंग अच्छी खासी चल रही होगी। तो फ्रेंड, आज इस एप्लीकेशन का फुल रिव्यू करेंगे, रियल है या फिर फेक, आप लोग इसे कैसे अर्न कर सकते हैं और कैसे विड्रॉ ले सकते हैं। वीडियो को आप लोगों ने एंड तक देखना है, कहीं पर भी स्किप नहीं करना। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। यहाँ पर आप इसके डाउनलोडर चेक कर सकते हैं, 1 मिलियन इसके डाउनलोडर हैं, 3.7 इसके रिव्यू हैं। तो चलिए फ्रेंड, इसको प्ले करते हैं। प्ले करने के बाद लोडिंग का वेट कर लेते हैं, फिर आप लोग बताऊँ यहाँ पर आप लोग काम कैसे कर सकते हैं। तो फ्रेंड, फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पर आपने इसका अकाउंट बनाना है, तो यहाँ पर आपको निक नेम देना है एज डे, फिर आपने मंथ देना है, फिर आपने यहाँ पर सबमिट कर देना है। तो यहाँ पर मैं अकाउंट बनाने के बाद आपको अच्छी तरीके से समझाऊँ कि यहाँ पर आप लोग काम कैसे कर सकते हैं और यहाँ पर आपको विड्रॉ प्रोवाइड होगा या नहीं होगा। फ्रेंड, लौटने के बाद आपको इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आप लोगों ने क्या करना है, जस्ट गेम खेलना है और आप गेम खेल कर यहाँ से आप अच्छी खासी अर्निंग जनरेट कर सकते हैं। फ्रेंड, आपको बताऊँ ये ऐप रियल है या फिर फेक है, तो आपने वीडियो को एंड तक देखना है। फ्रेंड, अगर आप रियल में कुछ अर्न करना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से आप अच्छी खासी अर्न कर सकते हैं और विड्रॉ भी आप लोग ज़्यादा कैश सीधे पैसे पर ले सकते हैं। वो जो है अपना 100% रियल ऐप है, वहाँ से आप 1000 से 2000 तक डेली अर्न कर सकते हैं। तो फ्रेंड, इस ऐप का बताऊँगा ये ऐप रियल है या फिर फेक है, यहाँ पर आपको विड्रॉ मिलेगा या नहीं मिलेगा। फ्रेंड, ये जो ऐप है ना 100% फेक ऐप है, यहाँ पर आपको विड्रॉ नहीं मिलेगा। अगर आप इसे यूज़ करें तो आप अपना वक्त ज़ाया करें, यहाँ पर आपको विड्रॉ नहीं मिलने वाला। अगर आप रियल में कुछ अर्न करना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहाँ से आप अच्छी खासी अर्न कर सकते हैं और विड्रॉ भी आप लोग ज़्यादा कैश सीधे पैसे पर ले सकते हैं। वो जो ऐप है ना 100% रियल ऐप है। अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहाँ से आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो एप्लीकेशन है ये 100% फेक है। वीडियो पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।